बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। के व्लॉग्स में मैं मोहम्मद वकास आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ऐसे ही हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम फजल से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, फिटफाट हूँ। तो जी, लास्ट वीडियो मैंने जो डेमो वाली बनाई थी तो उसमें काफ़ी लोगों ने कहा कि माशाल्लाह अच्छा अंदाज़ है, तो मज़ीद उसको बेहतर करने की कोशिश करें। और मेरा इरादा बन रहा था कि मैं बनाऊं लैपटॉप में, उसमें क्या कहते हैं उसको, ऑफिस इन पेज और वो होता है पावर पॉइंट में बना के तो वो बनाऊं, क्या कहते हैं उसको, असाइनमेंट टाइप, प्रेजेंटेशन टाइप, और प्रोजेक्टर के ज़रिए पेश करूं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो लैपटॉप की बैटरी लो थी तो मैं चार्जर लगाने लगा इसको। तो जब मैंने ना चार्जर लगाया यहाँ पे इधर, ये एक तो सॉकेट, ये पहले वाली तो एक पहले ही ख़राब थी। अब मैंने जब दूसरी यहाँ पे लगाया ना तो कोई असर नहीं। ये वाली लाइट है लैपटॉप इसकी चार्जिंग की, ये वाली, ये भी नहीं जल रही। कोई नहीं, ये भी गई। ये तो पहले ही ख़राब थी ना, ये अब ये नीचे भी गिर गई है। मैंने दिखा रहा तो अंदर से वायर निकली हुई हैं, ये कहीं साथ ना जुड़ जाए, तो इसलिए इसको कर देते हैं ऑफ़। तो लैपटॉप मैंने कहा शायद ये ख़राब, मैं पीसी चला रहा था, पीसी भी नहीं चला फिर। तो अब मैंने सोचा क्यों ना इसको कर दिया जाए चेंज। तो अब पहले इसको करते हैं जी सॉकेट चेंज और फिर चलाते हैं ये। तो मैंने सोचा ये इसकी वीडियो भी बनाई जाए, आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए। तो सबसे पहले मैं ना इसको खोल लूँ, क्योंकि अगर खोला ना तो कैसे लगेगा, और बिजली बंद करनी पड़ेगी उसके लिए। पहले खोलने के लिए तो नहीं करेगी, पहले मैं ना देखता हूँ कि वो सॉकेट्स पड़ी हैं कि नहीं। तो यहाँ पर ना रखी होती हैं बूजी की, ये स्टोर के तौर पे इसको यूज़ करते हैं। और इधर मेरी शर्ट्स और इधर ये कैप्स। तो यहाँ पे मैं देखता हूँ चढ़ के, ये लूडो की गोटियाँ भी इधर ही, आई थिंक इसमें होंगी। ये एलईडी लाइट्स हैं जो होती हैं, ये भी शायद मैं लगाऊँ। और इसके अंदर ना बड़ी खूबसूरत उन्होंने बनाई है इसमें। ये पहले मैंने अकेडमी में लगाई थी एक दफ़ा, लेकिन इसके ऊपर अब उन्होंने कवर लगा दिया है। तो ये तो हमारा मतलूबा काम नहीं है, हम बोलते हैं ये इसको। तो इसके अंदर ना मुझे ये बटन मिला है एक दो, और कुछ पुरानी इस्तेमाल हुई चीज़ें, लेकिन मुझे वो सॉकेट्स नहीं मिल सकी। तो अब मैं जाऊंगा शॉप पे, तो वहाँ से मैं सॉकेट्स लेके आऊँगा दो, और फिर उनको वहाँ पे लगाएंगे। तो ये तो मेरे काम की नहीं है, इसको मैं शायद लगा दूँ, तो नब मुझे ये तो नहीं मिल सकी। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं सॉकेटें ले आया हूँ, एक ये और एक ये। पहले इनके ये वाले जो क्या कहते हैं इनको, पेच ये खोलते हैं और फिर उधर ये लगाते हैं। ये हो गया जी, ये ओपन होगी, ये इधर रखेंगे। पहले आप इसकी मदद से जाके फिर ना वो जो कॉर्नर में है बोर्ड, उसको करेंगे ओपन, जो मैंने आपको पहले दिखाया था। तो इसको करते हैं जी अब ओपन। पहले इसकी ना तारें लगी हैं, ये एक तार है, ये देखें है पूरा 220 आ रहा है भाई, नाड़ ना जुड़ जाने के अंदर। ये हैं भी सख्त, ये पुरानी वायरिंग है ना। ये देखते हैं, ये पहले खोल लें फिर बाद में तो बंद करना ही है इसको। खैर जमान दी
बहुत टाइट है ये पता नहीं इसका लीवर छोटा है इसलिए ये ये है इसकी अंदरूनी हालत। और ये वाली साकड़ जो है ना, या तो एक तो बिल्कुल नहीं उतर गई और दूसरी की भी ये नीचे से ये सड़ी हुई है यानी वो दुमें जली हुई है। अब मैं पहले जो काम करूँगा मैं करूँगा कि बिजली बंद करके आऊँगा जाके। ये आज ब्रेकर हमारा, ये जो ऊपर वोल्ट मीटर है ना, ये कैसे जोड़ के लगाया, ये वैसे ही खराब हुआ पड़ा है। और ये है जी ब्रेकर, इसको करते हैं ऑफ, हो जाएगा का, ये भी अब बंद। अब तो जी लाइट मैंने कर दी बंद, ये अब कैमरे की लाइट है। तो अब आराम ना सुकून नाल, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई करंट नहीं है। अब ये मैं एक बार समझ लूँ ये क्या है। ये भी गई आई है। अब इसको भी खोलेंगे प्लास के साथ में, प्लास लेके आता हूँ, ये बड़ा हुआ था प्लास। अब इसको भी खोलेंगे, इनको पहले जो है ताकि इनको बाहर निकाल लें हम। ये लगा और ये आगे वाली सॉकेट्स और ये इनके पेज। ये ना मैं आपको बता दूं, यहाँ पे ये ना अब्बू जी की हुई वायरिंग है, और वायरिंग है इसको तकरीबन 25 से 30 साल हो गए होंगे। इतने हो गए हैं, 30 साल का अर्सा हो गया, लेकिन ये अभी भी वर्क परफेक्ट कर रही है। तो ये तो हो गया, अब इसको करेंगे हम बंद। एक बार चेक कर लें ठीक है अंदाजे से। ये यहाँ पे आके इधर ये बटन में ये ऊपर और ये नीचे, ठीक है जी। इसको करते हैं बंद। ये तो हो गया जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम चला के चेक करते हैं इसको। तो अब करते हैं जी ब्रेकर को ऑन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दोनों अर्थ हैं, हाँ ये फेज ब्रेकर। अल्हम्दुलिल्लाह हो गया ऑन। अब हम वहाँ पे जाकर करते हैं चेक। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह लाइट चल रही है कमरे की, फैन भी चल रहा है, यानी ठीक है सारा कुछ। और ये अभी इसका बटन ही ऑन किया, ये बटन ऑन कर दिया।
ये बटन भी वैसे चेंज करने चाहिए, लेकिन ये ठीक वर्क कर रहे हैं अभी। ये लाइट का ये तो ठीक है। और अब इसके ऊपर मैं लगाऊंगा, ये लगाते हैं स्विच। ये अल्हम्दुलिल्लाह इसने वर्क करना कर दिया है जी शुरू। ये देखें लाइट इसकी। और ये कनेक्ट करते हैं अभी लैपटॉप को। तो ये देखें जी लैपटॉप की माशाल्लाह चार्जिंग होनी शुरू हो गई है। ये एक चेक की है, अभी ये दूसरी चेक करते हैं। गुड वर्क हो रहा है जी, इधर भी परफेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम ना अपना सामान कर लें जी क्लोज़। ये जो रफ में आ गया था, ये उसके बाद ये हमारा प्लास इधर रहा, और ये रहा जी हमारा टेस्टर। इनको करेंगे अब क्लोज। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह काम हो गया मुकम्मल और अच्छे से हो गया है। और पसीना देख सकते हैं आप, क्योंकि पंखा बंद था, लाइट बंद करके थोड़ा करना पड़ा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हो गया और काफ़ी जल्दी हो गया कि काम मैं कर लेता हूँ। अब वो ये सीखा है, और ऊपर से कुछ मैंने पढ़ी है फ़िज़िक्स, उधर फ़िज़िक्स लेबॉर्ट्री में, उधर ये काम हम करते रहते थे लैब में। तो ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ना, अब ये मैं बना रहा हूँ सेल्फ़ी स्टिक है मेरे पास उससे। तो मैंने गोरिल्ला ट्राईपॉड ना मैंने ऑर्डर किया है, तो इंशाल्लाह ताला वो आ जाएगा। तो उसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर करेंगे, और उसका लिंक भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि मैंने कहाँ से मंगवाया है, तो वो भी आपसे शेयर करूँगा। तो जी यार ठीक है, ये मैंने कहा सोचा ये वाली वीडियो जो है ये छोटी सी ये भी मैं आपके साथ शेयर करूं। तो इंशाल्लाह ताला एक और अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होगी। उस वक्त तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।